हमारी भारतीय परंपरा के जितने भी पर्व और त्योहार हैं, वे किसी न किसी पौराणिक पृष्ठभूमि से जुड़े हुए हैं, मगर उन सभी का कोई न कोई वैज्ञानिक या पर्यावरणीय पक्ष भी है जिसे नकारा नहीं जा सकता। जैसे होली का त्योहार, जिसमें रंग है, उमंग है और ढेर सारी मस्ती भी। इस मस्ती और उल्लास में सेहत की भी बात है। दरअसल होली ऐसे समय पर आती है जब मौसम में बदलाव के कारण लोग सुस्ती और थकान महसूस करते हैं। ऐसे समय में होली का आना शरीर की सुस्ती को दूर करने का एक बहुत ही अच्छा माध्यम है। रंगों की मस्ती और ढोल नगाड़े, ये सभी बातें शरीर को नई ऊर्जा प्रदान करती हैं। इसके अलावा जब शुद्ध रंग और अबीर शरीर पर डाला जाता है तो इसका हमारे शरीर पर अनोखा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि रंग हमारे शरीर तथा मानसिक सेहत पर कई तरीकों से असर डालते हैं। यह बात कई शोधों में साबित भी हो चुकी है। दरअसल हमारा शरीर कई रंगों से मिलकर बना है। जब भी कोई अंग बीमार होता है तो उसके रासायनिक द्रव्यों के साथ साथ रंगों का भी असंतुलन हो जाता है। ऐसे में रंग चिकित्सा से उन रंगों को संतुलित कर रोगों का उपचार किया जाता है, जिसे कलर थेरेपी भी कहते हैं। इसलिए रंगों का हमारे जीवन में विशेष महत्व है। होली का त्योहार मनाने का एक और वैज्ञानिक कारण है, हालांकि यह होलिका दहन की परंपरा से जुड़ा है। दरअसल शरद ऋतु की समाप्ति और बसंत ऋतु के आगमन का यह काल पर्यावरण और शरीर में बैक्टीरिया की वृद्धि को बढ़ा देता है, लेकिन जब होलिका जलाई जाती है तो उससे करीब 145 डिग्री फारेनहाइट तक तापमान बढ़ता है। परंपरा के अनुसार जब लोग जलती होलिका की परिक्रमा करते हैं तो होलिका से निकलता ताप शरीर और आसपास के पर्यावरण में मौजूद बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है और इस प्रकार यह शरीर तथा पर्यावरण को स्वच्छ करता है। आजकल कई लोग होलिका में लकड़ी के अलावा प्लास्टिक, टायर आदि भी जलाने लगे हैं। इससे पर्यावरण तो प्रभावित होता ही है और साथ ही साथ सेहत भी खराब होती है। ऐसे में जरूरत है स्वच्छ होली खेलने की, जिसमें ना कोई केमिकल हो और ना ही भंग और शराब की बात। होली के वैज्ञानिक पक्ष को समझते हुए स्वच्छ होली मनाएं। त्योहार के बहाने ही सही, खुद को रंगीन बनाने का यह मौका बहुत अच्छा है। खुद भी रंगे, दूसरों को भी रंग दें। रंग बांटकर अपनी जिंदगी को रंगीन बनाएं। होली का संदेश भी तो यही है। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू एंड हैप्पी होली।